हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आपका दोस्त नसीम और आप देख रहे हैं ब्राइट पोल्ट्री वर्ल्ड। भाइयों, आज मैं नए वाले फार्म पर आया था तो मैंने सोचा एक वीडियो अपलोड करके डाल दिया जाए कि क्या काम हो चुका है। काम तो रुक गया है, अभी काम नहीं कर रहे हैं, किसी वजह से काम को रोक दिया गया है, लेकिन अपडेट देना था तो मैंने सोचा चलो एक वीडियो बना देते हैं। आइए हम लोग चर्चा कर लेते हैं। देखिए, ये सब पूरा ढांचा खाचा तो बन चुका था, ऊपर ये बांस के फर्चे से टट्टर बन गया था और ये बल्ली वगैरह पूरा घेरा बन गया था। ये पूरा मजबूती से बांध दिया गया है, आप लोग देख सकते हैं। काम क्या हुआ इसके बारे में हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। काम ये हुआ है कि ये एक मेड़ बनाई गई है और मेड़ के बगल में बल्ली लगा दी गई है। ये आप देख सकते हैं, उसको कायदे से मजबूती से बांध दिया गया है और ये बल्ली की ठोकर पे मिट्टी की पटाई की जा रही है, जिससे कि मिट्टी, पहली बात तो कोई जानवर खोदने ना पाए आसानी से, और दूसरी बात ये कि जब ऊपर वाले सिरे से नीचे की तरफ जाली मढ़ी जाएगी तो उसको मिट्टी में न दबाएं। अक्सर कच्चे फॉर्म में क्या होता है, लोग मिट्टी में जाली को दबा देते हैं, जिसकी वजह से 6-7 महीने में या बरसात आने पे या नमी आने पे जाली वहां पर खराब हो जाती है, मूर्छा लग जाता है और वो मूर्छा उस जाली को वहीं से कमजोर कर देता है, जिससे आसानी से जंगली जानवर, सांप बिच्छू वगैरह उसमें घुस जाते हैं, बिल्ली घुस जाती है, बिज्जू घुस जाता है। तो मैंने क्या किया इस फॉर्म में ये ऊपर एक ये आपको सिरा दिख रहा है जिसके ऊपर जाली मढ़ी जाएगी, और एक इसी तरीके से नीचे मैंने बल्ली लगा दी है। इसमें बल्ली का खर्च ज्यादा आ गया है, लेकिन इससे हमें ये फायदा होगा कि पहली बात तो जाली बराबर तरीके से लग जाएगी, जाली में झोल कम रहेगा। हालांकि मैं थोड़ी ढीली ही जाली रखूंगा, ज्यादा तनाव नहीं दूंगा। ज्यादा तनाव देने से जब कोई जंगली जानवर उस पर अटैक करता है तो फिर वो टूटने का डर रहता है, फंदे टूटने का डर रहता है, तार टूटने का डर रहता है। लेकिन अगर झोल हो जाता है तो जब उस पर ताकत मारता है तो उसी प्रेशर से वो पीछे की तरफ उसको रिपेल करता है, मतलब झोल आने से उसमें मजबूती बरकरार रहेगी, तो जाली हमारी इसमें लग जाएगी। तो ये आप लोग भी कर सकते हैं जब कभी कच्चा फॉर्म बनाएं। तो ये आर पार देखिए, मैंने पूरे में आर पार मैंने लगा दी है बल्ली, नीचे भी और ऊपर भी। तो यही अपडेट देना था। और ये मेड़ बनाई है, मेड़ को इस तरीके से बनाया गया है कि करीब 10 से 12 इंच की मोटी मेड़ हो और वो आसानी से जो है मजबूती पकड़ ले। अब इसके ऊपर पानी का छिड़काव किया गया था, लेकिन अभी थोड़ा सा और इसको मजबूत करना पड़ेगा, इसके ऊपर दुरमुट चलाना पड़ेगा और इस तरीके से चारों तरफ की ये मेड़ मजबूत कर ली जाएगी। ये देख सकते हैं इधर भी है, लेकिन अभी इधर फिनिशिंग नहीं आई है। फिनिशिंग जब आ जाएगी तो ये भी उसी तरीके से लगेगी, और अभी इस पर तो काफ़ी काम होना है। और जो इसकी ज़मीन की जो सरफेस होगी ये इस तरीके से होगा, आप देख सकते हैं। इधर तो उबड़ खाबड़ है, लेकिन थोड़ा हिस्सा ये जो है बराबर किया गया था, तो मैंने सोचा आप लोगों को दिखा दूं। तो यही है अपना फॉर्म, और धीरे धीरे इसमें होगा, क्योंकि अपना काम भी करते हैं और इस पर भी ध्यान देते हैं, तो थोड़ा टाइम लग रहा है। तो टाइम लगता है, कोई बात नहीं, अपना एक तरफ का नुकसान ना हो। और उसके बाद फिर ये इसमें चिक्स पड़ेगा, मैं बता दूंगा जब चिक्स पड़ने वाला होगा, उसकी भी वीडियो बनेगी इंशाल्लाह, अपडेट भी होगी। तो यही इतनी सारी आप लोगों से बातें करनी थी। और फार्मिंग में सबसे बड़ा एक प्लस पॉइंट ये है कि आपका हर 1 महीने 1.5 महीने पे पैसा खाली होता रहता है। हर 1-1.5 महीने पे पैसा खाली होता रहता है, आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं है। समझ रहे हैं? कोई बिजनेस आप करेंगे तो वो चले ना चले, लेकिन इसमें आपने अगर अपने चिक्स डाला तो वो चिक्स आपको 1.5 महीने में बता देगा कि कितना प्रॉफिट हुआ है, कितना नुकसान हुआ है। तो ये एक प्लस पॉइंट है इस बिजनेस का, और कुछ ना कुछ बढ़ जाता है। अगर आपका फीड, आपका बच्चा, चिक्स और आपकी मेडिसिन सही रेट में आपको मिली है तो प्रॉफिट हो जाएगा। भले ही वो 1000 चिक्स पे आपको 15,000 बचे, 20,000 बचे, लेकिन प्रॉफिट होगा जरूर। ठीक है भाइयों? तो यही इतनी सारी बातें आप लोगों से करनी थी। और एक लाइक जरूर कर दीजिएगा, अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ओके, खुदा हाफिज।